समय बिल्कुल न जाया जाए इसलिए मैं खड़ी हो गई। शुक्रिया पूनम। पहली कविता जो मैं पढ़ रही हूँ उसका शीर्षक है अंधेरा भी एक दर्पण है। अंधेरा भी एक दर्पण है, साफ दिखाई देती हैं सब छवियां। अंधेरा भी एक दर्पण है, साफ दिखाई देती हैं सब छवियां। यहाँ कांटा तो गड़ता ही है, फूल भी भय देता है। कभी नहीं भूली अंधेरे में गही बाँ, पृथ्वी सबसे उच्चतम बिंदु पर कांपी थी। जल कांपा था, कांपे थे सभी तत्व, वह भी एक महाप्रलय था। अंधेरे से संधि चाहते दिशागामी पांव, टकराते हैं आकाश तक खिंचे तम के पर्दे से। जीवन मृत्यु और भय का इतना रोमांच, भावों की पराकाष्ठा है यह अंधेरा। अंधेरे की घाटी में सीढ़ीदार उतरन नहीं होती, सीधे ही उतरना पड़ता है मुंह के बल। अंधेरे के आंसू वही देखता है जिसके होती है अंधेरे की आंख। उजाले के भ्रम से कहीं अच्छा है इस दर्पण को निहारते देखूं कांपती पृथ्वी को, तत्वों के टकराहट को। अंधेरे की देह धरूं उस बिंदु पर, अंधेरे की देह धरूं उतरूं उस बिंदु पर जहां सृजित होता है अंधेरा, तो उजाले में मेरी लाश आएगी। यह कविता के लिए जीवन सरीखा होगा। ये पेज खुल गया है। शीर्षक कविता का, किताब का जो शीर्षक है वही कविता। मैंने गढ़ा है अपना पुरुष, मैं उसकी जांघ पर उंगली टिकाए सिगार पी रही हूँ। मैंने अपना पतझड़ उसके टोप में छुपा दिया है। मुझसे सभी नायिकाएं रश्क कर रही हैं कि मैंने अपना पुरुष कैसे गढ़ा। मैंने कहा वह पुरुष नहीं, एक मायावी है, मायावी। वेणुवन में रहता है, सिंह की सवारी करता है, लेकिन मैं उसकी जांघ पर उंगली टिकाकर सिगार पीती हूँ। बस इतने से ही वह पराजित है और कन्फेस के लिए तैयार है। वह कहता है बहुत औरतें सोई उसकी जांघ पर, लेकिन इतनी बेफिक्री और अड़ियलपन किसी में नहीं देखा। वे डरी मिमियाती भेड़ थी, वे सब सत्ता की गायें थीं। मैं जब उठूंगी सिगार पीकर उसकी जांघ से, तब कोई दूसरा काम चाहिए होगा उसे। मैंने अपने सारे अरबी घोड़े खोल दिए हैं कि एक पुरुष को काम मिल सके। वही नहीं था प्रेमी। किसी दिन तुम पूछोगे मेरे प्रेमियों के नाम, मैं अपना निजी कहकर टाल जाऊंगी। लेकिन प्रेमी वही नहीं था जिसने कोई वादा किया और निभाया भी, जिसके साथ मैं पाई गई सिविल लाइंस के कॉफी हाउस में, जिसके साथ बहुत सारी कहानियां बनी और शहर की दीवार पर गाली की तरह चस्पा की गई। वह भी था जिसके आगोश में जाड़े की आग मुझे पहली बार प्रिय लगी, जिसने कोई वादा नहीं किया और स्वप्न टूटने से पहले ही चला गया। मैं वह आग हर जाड़े में जलाती हूँ। वह भी कि जिसके सम्मुख मैंने सबसे छीना वस्त्र पहना, फिर धीरे धीरे उतार दिया, जो मुझे नहीं किसी और को प्रेम करता था। और अपनी आंखें फेर ली। मेरी स्थूल देह से आंख फेरने वाले पुरुष की याद में मैं अक्सर अपना वस्त्र उतार देती हूँ। प्रेमी वही नहीं था जो मेरे देह के सभी संस्तरों से गुजर फूल सा खिला और मैं भी आवे सी दहकी। वह भी था जिसे पाने की वेदना में मेरी बाहें वल्लरी सी फैलती चली गईं, जो अभी नहीं लौटा है, उसके औचक ही मिलने की आस है। एक छोटी कविता है। दुख भी पुश्तैनी होते हैं। खेत गायब थे, मेड़ गायब थे, खेत गायब थे, मेड़ गायब थे, मेड़ों से साखू के पेड़ गायब थे, गायब हो गई थी तू। बस था तो पिता के बाएं पांव का जूता, जो प्लास्टिक का था, सड़ न सका। इंतजार करता रहा अपने नाप के पांव की। मैंने देखा पहनकर चला आया, मैंने देखा पहनकर चला आया। आखिर
पिता के जूते में बेटे का ही पाँव आता है, यह दुख के पुश्तैनी होने की कथा है। एक छोटी कविता है, धरती की बहनें। मैं बालों में फूल खोस धरती की बहन बनी फिरती हूँ। मैंने एक गेंद अपने छोटे भाई आसमान की तरफ उछाल दिया है। हम तीनों की माँ नदी है, बाप का पता नहीं। मेरा पड़ोसी ग्रह बदल गया है, कोई और आया है किराएदार बनकर। अब से मेरी सारी डाक उसी के पते पर आएगी। मैंने स्वर्ग से बुला लिया है अप्सराओं को, वे इंद्र से छुटकारा पा खुश हैं। आज रात हम सब सखियां साथ सोएंगी। विष्णु की मोहिनी चाहे तो अपनी मदिरा लेकर इधर रुक सकती है। तो मुझे टाइम हो जाए तो बता दीजिएगा। एक कविता है जलदस्यु। अब नहीं मिल रही है तो वन्या शीर्षक से एक कविता है, मैं उसको पढ़ना चाहूंगी। मेरे देह की तरलता और लौकिक कामनाएं दिशा दिखा रही थी। कामनाओं की जड़ें कोसों तक फैली थी जंगल में। अपनी गहन सुगंध से माया रस्ती जिद कर रही थी भीतर उतरने को। संभोग की उद्दाम कामना के बाद भी मेरी आंखों में रुपहली लज्जा थी और देह किसी अंतर प्रवाही विद्युत के समान झंकृत हो रही थी। जंगल की हजार अतिरिक्त कहानियां धड़क रही थी अकेले इस हृदय में। जंगल की बेतरतीब जड़ों के बीच हमने अपना आसन जमाया। अवनत हो खड़ी हो गई थी मुद्राएं। सृष्टि देखने के उल्लास में खिल गए आकाश के रोम छिद्र भरभरा कर निकल रहे थे तारागण। देह की घुमावदार नदी बह रही थी। चांद सिरहाने का तकिया बनने उतर आया था जंगल की जड़ों में। नदी और चांद की आभा में डूब गई थी प्रत्यंचा से खिली देह। जंगली फूलों के बीच मेरी जंगली देह। उस सांझ मैंने जड़ों में छुपा पाया वसंत। वसंत बीतता नहीं, जाकर छुप जाता है जड़ों में। उस सांझ जंगल से एक एक कर निकल आई सभी ऋतुएं, समा गई मेरी देह में। वह आकाश पर झुकी एक सांस थी, न देह पर पर्दा था न सांझ पर। आकाश को सीधे भेद रही थी मेरी दो आंखें। जंगल का कोलाहल मेरी धड़कनों पर अनहद की तरह बह रहा था। संभोग की चमक से पराजित एक बिच्छू अपना डंक उठाए गुजर गया था मेरी नाभि प्रदेश से। आंखों में उजास लिए जंगल में उतर रही थी रात। शीतल करने मेरी देह जंगल में उतरी आकाश गंगाएं, फिर दुग्ध मेखलाएं। मेरी तन्मयता ने तोड़ दिए थे करार के सारे नियम। मेरी तन्मयता ने तोड़ दिए थे करार के सारे नियम। बस देह थी, जंगल था, सांझ थी। एक आखिरी कविता जलदस्यु। एक दूसरे के साथ तैराकी के लिए हम उतर गए थे खारे से खारे जल में। हमें जल का अवगाहन प्रिय था जलदस्यु। एक दूसरे के साथ तैराकी के लिए हम उतर गए थे खारे से खारे जल में। हमें जल का अवगाहन प्रिय था जलदस्यु। हमने डुबो दी अपनी अपनी नौकाएं, फेंक दिए अपने चप्पू। हमने एक दूसरे की पीठ पर तैराकी सीखी। जल बिंदु, श्वेत बिंदु और देह का वह अमर कण, हमने सभी को प्रणम्य मानकर एक दूसरे को अधिक कामार्थ किया। वे सभी बूंदें और तुम्हारा प्रेम जलदस्यु मेरे ललाट पर चमक रहा है। जल से शीतल किरण फूट रही है मेरी आंखों से और तृप्ति से प्रफुल्लित मेरी यह देह देखो। एक दूसरे का जल चुराते और चखते हुए हमने जल के बीज बोए। अब उस जल के अधुए उगे हैं, देखो तो कैसे कैसे तरंगित हो रहे हैं। जल की समृद्ध धारा में न अहम था न इदम, फिर भी था जल का अलग अलग स्वाद। दूर तक की इस उत्ताल तरंग में हमारा ही तो जल है जलदस्यु। वही एक जल, वही एक आग जो हमें ले आई थी जल तक। एक ही मिट्टी जो मेड़ों को तोड़ मिल रही है जल में। हे जलदस्यु, हम इस जल की कीमत अदा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।